क्या आप जानते हैं दोस्तों कि पक्षी उड़ने वाले जीव होते हैं जिनके पंख, चोंच और हल्की हड्डियां होती हैं। ये अंडे देते हैं और अधिकांश पेड़ों पर घोंसले बनाते हैं। कुछ पक्षी प्रवास करते हैं। तोता, कबूतर, मोर और गौरैया आम पक्षी हैं। ये पर्यावरण के लिए बहुत उपयोगी होते हैं। इस तरह के फैक्ट्स के लिए फैक्ट्स हब सब्सक्राइब कीजिए।